हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाले वीडियो में, जहां पर अपने सब्सक्राइबर हैं दुष्यंत जी। उन्होंने बोला है कि उनकी जो स्कूटर है उसमें 4 से 5 किलोमीटर की जब चलाते हैं, 4 से 5 किलोमीटर के रेंज में उनको मोटर से घर घर की आवाज़ आती है। ये चीज़ मैंने पहले भी बताई थी उनको लेकर के कि मेरे में भी ऐसी आवाज़ आती है, लेकिन मेरे में जब आवाज़ आती है जब कोई जैसे कोई ब्रेकर आ गया हो या फिर कोई धीरे से अपन रुकने के बाद में फिर उठाते हों तो 4-5 किलोमीटर के आसपास वो आवाज़ आती है। तो वो रेगुलर नहीं आती है, बीच में बंद हो जाती है। तो आज अपन उसी का ट्राई करेंगे। शांत माहौल है अभी। और ये देखिए, जैसे जुरासिक पार्क में वो डायनासोर बोलता था ना, जैसे दर्द में करहा रहा हो, वैसी आवाज़ आती है। ये देखिए, अब सुनना मैं 4 से 5 पे चलाऊंगा। 4 से 5 जाती है ना, तब करती है ये। ये देखिए, आपने सुना होगा कि कैसी आवाज़ आ रही है। थोड़ा सा वाइब्रेशन की आवाज़ थी और वाइब्रेशन बार बार सुनाया था। जैसे 3 से 5 पे जाती है, जैसे 3 से 4 पे, 5 पे, 6 पे जाती है, तब ऐसे बोलती है जैसे कोई जानवर करहा रहा हो। तो ऐसी मेरे को लगता है आवाज़ आती होगी आपकी। और किस किस के आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।